मेरी बकरी का जो खर्चा है ना महाना, जी जी, वो मेरे ख्याल में 200-250 रुपया बनेगा, 300 बन जाएगा। ये सारी किताबी बातें हैं, जी जी, ये गोट फार्मिंग किताबी नहीं है, अच्छा, ये 100% प्रैक्टिकल है। जी जी, आप इसकी फीडिंग ले लें, आप इसका शेडिंग ले लें, आप इनकी ब्रीडिंग ले लें, जी जी, एक ही फार्मूला है। जी जी, जितना सादा और सस्ता रहेगा जी जी, आपका फार्म प्रॉफिट में जाएगा। जबरदस्त, सेम, और जिस बंदे को इस मॉडल पर नुकसान हो जी वो जी। मुझे कॉल करके बताए कि मुझे नुकसान